ना कोई नाना मोहम्मद जैसा, ना कोई बहादुर अली जैसा, ना कोई लाडला हसन जैसा, ना कोई सईद हुसैन जैसा, ना कोई आलम बरदार अब्बास जैसा, ना कोई जवान अली अकबर जैसा, ना कोई प्यासा अली असगर जैसा, ना कोई दूल्हा कासिम जैसा, ना कोई जमीन करबला जैसी, ना कोई माँ फातिमा जैसी, ना कोई बहन जैनब जैसी, और ना कोई घराना मेरे नबी के घराने जैसा। हकीकत में ना कोई मैसेज इस जैसा। अल्लाह करे जो ये मैसेज आगे सेंड करे उसकी हर ख्वाहिश पूरी हो।